हेलो गाइस, मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप M18 या शॉटगन से कैसे वन टैप लगा सकते हैं। तो गाइस जैसे कि देख रहे हैं भाई, मेरा ओनली रेड पे रेड लग रहा है भाई। तो भाई अगर आपको भी ऐसा वन टैप लगाना तो भाई चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना पड़ेगा। तो भाई पहले आपको भाई कोई भी गन ले लेनी है शॉटगन। तो उसके बाद भाई आपको बहुत तेज़ी से ड्रैग करना है, ऊपर रख के और बहुत तेज़ी से ड्रैग। भाई ये देखो, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ड्रैग करो। जैसे ऊपर रख रहा हूँ जैसे 3 GB 4 GB सब में वर्क करेगा। ओके भाई, चैनल को लाइक सब्सक्राइब सब कर देना भाई। ओके भाई, एकदम तेज़ ड्रैग